Assalamu alaikum to all my dear student of class 10. I am your English teacher from Little Masters Model School. How you are all? Hope you are fine and well. Are you ready to learn? Great. Today we read lesson number 2, name Vice of the Vice Caliph. Vice Akalman, Caliph मुसलमान हुक्मरान, और ये अकलमंद खलीफा खिलाफत अब्बासिया के पांचवें खलीफा खलीफा हारूनुर रशीद थे, जिनका दौरे खिलाफत सन 786 से 809 तक रहा। इस चैप्टर में ये बताया गया है कि खलीफा हारूनुर रशीद ने एक मुश्किल झगड़े का किस तरह अकलमंदाना तरीके से फैसला किया। Let's start. Bismillahirrahmanirrahim. The Khalifa Harun al-Rashid was known as respected for his justice and wisdom. At night he would disguise himself as a common man and go through the streets of Baghdad. He would mingle with the common people in order to gain first-hand knowledge of their difficulties and problems. खलीफा हारून रशीद अपने अदल और अकलमंदी की वजह से बहुत मशहूर थे और इसी वजह से उनकी इज्जत भी की जाती थी। रात के वक्त वो एक आम आदमी का भेष बदलते और बगदाद की सड़कों पर गश्त करते। वो आम लोगों में घुल मिल जाते ताकि इनकी मुश्किलात और मसाइल से मुकम्मल तौर पर आगाह हो सकें। वन डे When he was holding court, two men were brought before him. One of them was well-dressed and appeared to be a well-to-do, respectable citizen, while the other seemed to be the beggar because he was in rags. These two men were holding between them to a beautiful white horse. The Qazi approached the Caliph and said to him, O leader of faithful, I have brought before you a dispute which is called not settled. It is difficult case, but I am certain that with your knowledge and wisdom, you will pronounce a just decision. एक दिन जब उनका दरबार लगा हुआ था, उनके सामने दो आदमी पेश किए गए। इनमें से एक अच्छे कपड़े पहने हुआ था और माकूल और इज्जतदार शहरी दिखाई दे रहा था, जबकि दूसरा भिखारी दिखाई देता था क्योंकि वो फटे हुए कपड़ों में मलबूस था। ये दोनों आदमी अपने दरमियान एक खूबसूरत सफ़ेद घोड़ा पकड़े हुए थे। काजी खलीफा तक पहुँचे और उनसे कहा, ए अमीरुल मोमिनीन, मैं आपके पास एक झगड़ा लाया हूँ जिसका मैं ख़ुद फ़ैसला नहीं कर सका। ये एक मुश्किल मुकदमा है, लेकिन मुझे यकीन है कि आप अपने इल्म और दानिशमंदी से इसका मुनसिफाना फैसले का ऐलान करेंगे। व्हाट इज़ डिस्पुट, आस्क्ड द कैलिफ। खलीफा ने पूछा, झगड़ा क्या है? These two men here are fighting over this horse. Each of them claim and swear that this horse is his. ये दोनों आदमी जो यहाँ मौजूद हैं, ये इस घोड़े पर झगड़ रहे हैं। इनमें से हर एक का दावा है और वो कसम खाता है कि घोड़ा उसका है। Step forward, the caliph ordered the well-dressed man, and let's Hear what you have to say. आगे आओ। खलीफा ने अच्छे लिबास वाले शख्स को हुक्म दिया और हमें सुनाओ कि तुम्हारे पास कहने के लिए क्या है। The man said to the caliph, O leader of the faithful, I beg belief to the whatever I say in your presence shall be the truth. This morning when I was riding to the city, I saw this beggar limping along ahead of me.
On hearing the sound of my horse hoofs, he turned round and motioned to me to stop. I pulled the reins of my horse. He begged me to give him a ride up to the city gate. He was lame. I felt sorry for him, so I pulled him up behind me on the horse. When we reached the city gate, I stopped and turned round to help him get down. He refused to dismount. I was puzzled and gently told him to get down because he had reached the city gate. He said, "Why should I get down? I gave you a ride, and now you want to rob me of my horse." इस शख्स ने खलीफा से कहा, ए अमीरुल मोमिनीन, मैं दरख्वास्त करता हूँ कि मुझ पर यकीन कीजिए कि जो कुछ भी मैं आपकी मौजूदगी में कहूँगा वो सच कहूँगा। आज सुबह जब मैं घोड़े पर सवार शहर की तरफ आ रहा था, मैंने इस भिखारी को देखा कि वो मेरे आगे लंगड़ाकर चल रहा था। मैंने मेरे घोड़े की सुइमों की आवाज़ें सुनकर ये मुड़ा और मुझे ठहरने का इशारा किया। मैंने अपने घोड़े की लगामें खींची। इसने इल्तिजा की कि मैं इसे शहर के दरवाजे तक घोड़े पर बिठा कर ले जाऊँ। ये लंगड़ा रहा था, मुझे तरस आ गया, इसलिए मैंने इसे अपने घोड़े पर पीछे बिठा लिया। हाँ, जब हम शहर के दरवाजे पर पहुँचे तो मैं रुक गया और इसे नीचे उतरने की मैं मदद देने के लिए पीछे मुड़ा। इसने उतरने से इनकार कर दिया। मैं परेशान हो गया और नरमी से इसे नीचे उतरने को कहा, क्योंकि हम शहर के दरवाजे तक पहुँच गए थे। मैं क्यों घोड़े से उतरूं? मैंने तुम्हें इस घोड़े पर सवार किया था और अब तुम मुझे मेरे घोड़े से महरूम करना चाहते हो। लंगड़े शख्स ने जवाब दिया,